दोस्तों अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन पर लगी पुरानी रिंगटोन से बोर हो गए हैं और आप उसे चेंज करना चाहते हैं या फिर उसकी जगह कोई सॉन्ग एज ए रिंगटोन फिक्स करना चाहते हैं तो सिंपली आपको सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको साउंड्स एंड वाइब्रेशन वाला जो ऑप्शन दिख रहा है उस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर सिंपली रिंगटोन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। फिर आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे आपके सिम कार्ड के अकॉर्डिंग, तो जिस भी सिम कार्ड पर आप लगाना चाहते हैं उसको क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने रिंगटोन की लिस्ट ओपन हो जाती है, यहाँ से आप सिलेक्ट करके कोई भी रिंगटोन लगा सकते हैं। और अगर आप इनमें से नहीं लगाना चाहते और अपने मोबाइल में सेव कोई सॉन्ग एज ए रिंगटोन फिक्स करना चाहते हैं तो आपको सिंपली प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्लस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपके मोबाइल फ़ोन में जो भी सॉन्ग्स हैं उनकी सारी लिस्ट ओपन हो जाएगी। उनमें से आप सिंपली सिलेक्ट करके एज ए रिंगटोन अपने मोबाइल फ़ोन पर फिक्स कर सकते हैं। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।